दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे देख सकते हैं कि मेरा ये पर्सनल डेस्कटॉप है। इसमें मुझे कई दिनों हो गए हैं, इसमें मुझे बहुत सारी नॉइस आ रही थी, जिस वजह से मेरा सिस्टम हैंग कर रहा था। मैंने तो उसे कई टाइम इसको इग्नोर किया, मुझे लगा इसे ही हैंग कर रहा होगा, बहुत सारी इसमें अननेसेसरी फाइल्स आ गई होंगी। जब मैंने इसको इंटरनेट पर सर्च किया तो मुझे पता चला है कि इसमें इसके जो फैंस होते हैं वो काफ़ी जाम हो चुके हैं। स्टार्टिंग में तो काफ़ी सही चल रहा था। इसमें ऑलरेडी मैंने विंडो 10 ही डाला हुआ है। चलिए इसको आपको दिखाता हूँ। अब इसको क्लोजली इसको सुनिएगा। इसमें दो फैन लगे हुए हैं, अंदर की साइड लगा हुआ है, एक पीछे की साइड जहाँ से पावर सप्लाई जाती है। चलिए इसको मैं ऑन करता हूँ, आपको दिखाता हूँ इसमें नॉइज़ कितना खतरनाक आ रहा है। जैसे इसको अभी तो सिस्टम बंद है, चलिए इसको पावर ऑन करता हूँ। आइए आपको सुनाते हैं, ये देखिए कैसे वॉइस आ रही है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते होंगे, इसमें वॉइस काफ़ी खतरनाक आ रही है। पीछे की साइड में मैं सुना दूँ, ये देखिए यहाँ पे अगर आप सुन पा रहे होंगे तो इसकी वॉइस काफ़ी खतरनाक है। इसको हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये सीधे हमारे मदरबोर्ड पे इम्पैक्ट करता है। और एक बात आपको मैं बता दूं, इसको आपको जल्द से जल्द इसको सॉल्व करना चाहिए। चलिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं। एक ये फ़ैन लगा हुआ है, ये दोनों चल रहे हैं लेकिन काफ़ी नॉइज़ कर रहे हैं। इसके लिए मुझे सबसे पहले इसको खोलना पड़ेगा स्क्रू के थ्रू। चलिए इसको करते हैं। सबसे पहले मैं सिस्टम को शट डाउन करता हूँ। सिस्टम को मैंने शट डाउन कर दिया और इसके बाद मैं इसकी पावर सप्लाई जितने भी इसमें हमें केबल लगे हुए हैं सबको मैं अनप्लग करता हूँ, सबको निकालता हूँ और अपने डेस्कटॉप इसको थोड़ा साइड में करता हूँ। बोर्ड की पावर सप्लाई, चलिए इसको रिमूव करता हूँ। अभी करते हैं इसको सब चीज़ को साइड पे। ये आ चुका है कंप्लीट, हमारा पूरा डिटैच हो चुका है, पूरे जितने भी वायर लगे हुए थे। अब इसका यूज़ करेंगे। इसके लिए आपको चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर। ये आ चुका है अपना स्क्रू ड्राइवर। इसको हम सबसे पहले ओपन करते हैं। सबसे पहले इधर से ओपन करते हैं। इसको हमने कर लिया आउट। अंदर जैसे आपको मैं दिखाऊंगा, देख सकते हैं ये एक अंदर एक ये फ़ैन लगा हुआ है, ये भी एक मेन फ़ैन है, ये भी आवाज़ कर रहा है। इसके अंदर भी एक जो पावर सप्लाई यहाँ से होती है, इसके अंदर भी एक फ़ैन लगा हुआ है। चलिए सबसे पहले इस फ़ैन को निकालते हैं। ये देख सकते हैं इसमें एक वायर कनेक्टेड है, इसको मैं करता हूँ बाहर। ये देखिए पूरा फ़ैन बाहर आ चुका है, देख सकते हैं। इसको करते हैं साइड पे, इसको करते हैं ऊपर। अब हम ओपन करने वाले हैं इसको भी। ये देख सकते हैं मैंने इसको बाहर निकाल रहा हूँ, चारों स्क्रू मैंने निकाल लिए हैं। अंदर से आप देखिए इसको, ये देखिए यहाँ पे कनेक्टेड है। इसको मैं अनप्लग करता हूँ ताकि उसको अच्छे से निकाल पाऊँ। ये मैंने निकाल लिया है, देख सकते हैं इसमें काफ़ी धूल लग गई है। इसको मैं स्क्रू से निकालता हूँ बाहर, शायद ऐसा खुलता होगा। ये खुल गया। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ भी अंदर एक प्लग लगा हुआ है। इसको निकालो ना। ओके लगता है यहाँ पे स्टिकर लगा हुआ है। इसके पीछे भी एक लगता है स्क्रू लगा हुआ है। फिलहाल तो मेरा काम तो हो गया, मैं भी इसलिए इसको नहीं निकाल रहा हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे, आपको अंदर दिखाऊं, ये सेल लगा हुआ है। इसको अब छूने की गलती मत करिएगा, क्योंकि इसमें पावर हो सकती है। हमारा काम केवल इस फैन से है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ इस पार्ट की थोड़ा क्लीनिंग कर दी है, फ़ैन वगैरह की। चलिए आपको बताते हैं नॉइज़ कहाँ पे आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं जो स्टिकर लगा हुआ है, इसको हम निकालते हैं बाहर। इसको फेंकिएगा मत, क्योंकि इसका हमें आगे काम पड़ सकता है। इसको हम करते हैं साइड पे। आप देख सकते हैं काली तरफ की रबड़ की एक डिब्बी लगी हुई है। इसके अंदर क्या एक ऑयल भरा होता है, वो ऑयल क्या सूख जाता है काफ़ी टाइम यूज़ करने के बाद। इसमें हमें ऑयल डालना पड़ेगा जिससे ये दोबारा अच्छे से वर्क कर पाए। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं मैंने इस काली क्लिप को निकाल दिया। इसके अंदर आपको क्लोजली दिखाऊं
देख सकते हैं यहाँ पे कुछ स्क्रू टाइप का बना हुआ है, यहीं पे ऑयल पड़ा होता है। आपको बस क्या करना है, हमारे पास तो अभी इसका ऑयल तो नहीं है, आप कोई भी मशीन का ऑयल या फिर कोई दूसरा या किसी मशीनरी में डाला जाता है वो ऑयल ले सकते हैं। मैं फ़िलहाल ट्रेडमिल का ऑयल ले रहा हूँ, देख सकते हैं ट्रेडमिल का ऑयल है। इसके बस आपको कुछ 2 से 3 बूंदें इस पर डालनी है। मैं डाल देता हूँ इस पर, एक बूंद, बस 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 बहुत है। अप्रॉक्सीमेट 3 से 4 बूंदें आपको डालनी है। इसके बाद इस डिब्बी को बंद कर देना है और ये आपको स्टिकर वापस इस पे लगा देना है। कहाँ गया हमारा, आइए इसको करते हैं फिक्स। थोड़ा लगता है गलत फिक्स हो रहा है क्या, नट यही है, मुझे नहीं लगता ये शायद छोटा है। नहीं नहीं यही नट है, छोटे छोटे नट बाहर लगे थे रे। देख सकते हैं यहाँ पे 2 स्क्रू हमें लगाने हैं। एक स्क्रू तो यहाँ हो गया, एक स्क्रू को मैं इस पे फिट करता हूँ। बस इतने से काम के लिए काफ़ी कुछ मेहनत करनी पड़ी। इतना टाइम मिलेगा तक कसने में, मतलब निकालने में। जैसा ही देख सकते हैं मैंने इसको ऑलरेडी दोबारा इसको रीअसेंबल कर दिया है, पूरे स्क्रू वगैरह इस पे लगा दिए हैं। चलिए इसको दोबारा इसको पूरे इसके स्विचेस प्लग करके देखते हैं, इसके बाद देखते हैं इसमें नॉइस आती है कि नहीं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसके सारे वायरिंग कनेक्ट कर दिए हैं। अब मैं इसको करने वाला हूँ स्टार्ट। क्लिक करते हैं पावर बटन पे, देख सकते हैं नॉइस कितना कम हो चुका है, नॉइस कम हो चुका है। इसी तरह आप अपने इस नॉइस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं।